নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে ধর্মনগরের স্কুল অফ ড্রামা আয়োজিত কুড়ি দিনের একটি বিশেষ কর্মশালার আজকে পরিসমাপ্তি হলো কর্মশালার পরিসমাপ্তি হলো আজকে ধর্মনগরে যেখানে আহ কুড়ি দিবসীয় নাট্য কর্মশালা তার সঙ্গে থিয়েটার থিয়েটার ওয়ার্কশপের বর্ণাঢ্য সমাপ্তি অনুষ্ঠান হয়ে গেল বৃহস্পতিবার সকাল এগারোটায় ধর্মনগর অর্ধেন্দু ভবন মঞ্চে সমাপ্তি অনুষ্ঠানের উদ্বোধন করলেন প্রবীণ সাংবাদিক ছিলেন উত্তর জেলার শিক্ষা আধিকারিক রিপন চক্রবর্তী থেকে শুরু করে অন্যান্যরা এছাড়াও ছিলেন কুড়ি দিবসের নাট্য প্রশিক্ষণ শিবিরের শিক্ষক তথা দিল্লি থেকে আগত বিশিষ্ট নাট্য নাট্য ব্যক্তিত্ব উপস্থিত ছিলেন কি বক্তব্য উঠে আসছে ধর্মনগর থেকে শুনুন नाट्य विद्यालय एन एस डी टी आई का वर्कशॉप हो रहा है और लगभग ये जो पूरा वर्कशॉप है ऑलमोस्ट बीस दिन का ये वर्कशॉप था पूरा पूरा और इसमें प्रोडक्शन हमारा मेन टारगेट नहीं था एक्चुअली ये जो प्रोडक्शन है तो और कम है पूरा एक प्रोसेस का मेन टारगेट ये था कि कहीं ना कहीं बच्चों को एक आ, अपनी स्पेस मिले जहाँ वो अपनी कुछ स्टोरीज को इम्प्रोवाइज कर सकें अपने ओरिजिनल काम को क्रिएट कर पाए इसीलिए इस वर्कशॉप में जब शुरुआत से हम लोगों ने राइटिंग ड्राइंग पेंटिंग डिस्कशन उस पर भी बहुत फोकस किया है सिर्फ ये मेरी रात ने खाली एक्टिंग बेस नहीं रखा उसको और जैसा आप देख रहे हैं कि अभी तीन प्रस्तुतियाँ हुई अभी हो रही हैं एक प्रस्तुति और चार प्रस्तुतियाँ हैं पूरी और इसकी खासियत है कि सब ओरिजिनल प्लेस है यानी बच्चों के साथ मिल के बनाए हुए प्ले है ऐसा नहीं है कि लिखे हुए स्क्रिप्ट उठाकर हमने किया बच्चों के साथ मिलकर प्रोवाइज किया और इसमें बहुत ध्यान ये रखा कि बहुत सारी थीम्स पर पहले काम किया गया और उसमें से कुछ थीम्स को हमने सेलेक्ट किया इस कल्बिनेशन का और जैसा ये पहला प्ले था रिफंड आपने देखा रिफंड एक क्रिस करंथी करके एक प्ले राइट है उनका एक एक्ट प्ले है लेकिन हमने जो टीम ने जब इसको करा तो उसको हमारे अपने परिवेश खासतौर से त्रिपुरा का जो परिवेश उसके हिसाब से उन्होंने उसको बनाया और दूसरा जो तो लॉकडाउन के बच्चों के एक्सपीरियंस थे उसके आधार से मनाका बनाया गया था लॉकडाउन मेमोरीज और तीसरा अपने जैसा अभी आ, जो आ, मेंटल हेल्थ जो कि बड़ा इशू है आज की तारीख में और एड्रेस नहीं होता तो कहीं ना कहीं बच्चों के साथ जब हमने इस पर बात की तो हमें लगा कि ये इंडस्ट्री प्ले बन सकता है और उसकी खासियत ये है कि मेंटल हेल्थ वाले प्रोडक्शन में स्पेशली बच्चों ने खुद सारा रिसर्च किया उसका मतलब जितना भी इसमें डाटाज आए थे या जितनी भी जो अंडरस्टैंडिंग थी वो बच्चों ने बहुत ज़्यादा इंटरनेट से निकाली और चौथा प्ले जो खासतौर से जो सबसे छोटे बच्चों का है हमारा और ये कलरफुल प्ले है सबसे ज़्यादा ये भी इम्प्रोवाइज प्रोडक्शन है पूरा पूरा और हमने कोशिश की कि अलग अलग कलर्स स्पेशली छोटे बच्चों के जो थे वो निकल के आए कितने बच्चे थे तो इस बार बच्चे ज़्यादा हो गए थे एक्चुअली हम लोग इसलिए भी हमारे प्रोडक्शन थोड़ा ज़्यादा हो गए हैं यहाँ पर बड़े ग्रुप में 43 बच्चों ने पार्टिसिपेट किया था, था जो 12 से 16 साल का ग्रुप है और जो छोटा ग्रुप था उसमें लगभग थार्टी फोर बच्चे आप लोग कितने चार्टिस आए थे हम लोग चार फैकल्टी हैं पॉस्टूट हैं वो यही गए हैं और नगर के हैं पूजा है वो आई है वो एन एस टी त्रिपुरा से ही है पास आउट है और रविंद्र हैं ये मणिपुर के हैं और एक कर्मी है वहाँ पर काफ़ी रंग तरंग करते हैं आपका तो नाम नया रजनीश ना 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 ना। ना ना। मैं दिल्ली में हूँ मैं दिल्ली में रहता हूँ और दिल्ली में मेरा एक, तो एक अपना ट्रेडअल ग्रुप भी चलता है खेल तमाशा के नाम से और हम लोग साल भर में काफ़ी मतलब इस साल ही हमने हम लोगों ने लगभग लग तीन लग सौ चार सौ शो कर दिए तो हम लोग अलग अलग ग्रुप के हैं जो तो टी से जुड़े हुए हैं और टी से हमारा बहुत पुराना एसोसिएशन है तो मैं तो ऑलमोस्ट जब त्रिपुरा का टी बना था तो तब से ही बनने से पहले আপনার সঙ্গে ধর্মনগর থেকে বক্তব্য বিশিষ্ট নাট্য ব্যক্তিত্বের আহ আগামী দিনে নাটক থেকে শুরু করে থিয়েটার কোচিকাচার শিশুদের মধ্যে ছড়িয়ে দেওয়া সেই এবং উদ্দেশ্যকে সামনে রেখেই সাংস্কৃতিক কর্মসূচির ওয়ার্কশপে অংশগ্রহণ করেছেন খুব যত্নের সাথে প্রত্যেক প্রত্যেক যারা ছিলেন উপস্থিত বিশিষ্টরা তারা যত্নের সঙ্গে সেই সমস্ত পড়ুয়াদের প্রশিক্ষিত করার চেষ্টা করেছেন ন্যাশনাল স্কুল অফ ড্রামা ধর্মনগর শাখার পক্ষ থেকে ছোট্ট একটা বিরতির পর ফিরে আসবো সঙ্গে থাকুন